Hello everyone. In previous lecture, I started a topic that was about the alternate optimal solution in LPP, and we discussed the two what were the special cases. That was first the alternate optimal solution, and second was the unbounded optimal solution. And there is the third special case in the LPP. That is infeasible solution. We discussed that there is a possibility of alternate, which means multiple solution, and there is possibility of another type of solution, that is unbounded solution, which means that the region we cannot find and there was difficulty in selecting the row. We were not able to select the row. And the third case is of infeasible solution. So let us discuss what is infeasible solution in LPP. If the all the constraints are not satisfied simultaneously, the मॉडल हैज़ नो फिजिबल सॉल्यूशन. अगर सारी की कंस्ट्रेंट्स है उस वो सेटिस्फाई नहीं होती है, ठीक है, तो जो सॉल्यूशन हमको मिलेगा वो इन फिजिबल नहीं होगा. इफ़ द ऑल कंस्ट्रेंट्स आर ऑफ लेस देन और इक्वल टू टाइप, देन द इनफिजिबल सॉल्यूशन कंडीशन विल नॉट अराइज. बट इफ़ द कंस्ट्रेंट इज़ ऑफ ग्रेटर देन और इक्वल टू, देन देर विल बी चांसेस ऑफ वी आर इंट्रोड्यूसिंग आर्टिफिशियल वेरिएबल, एंड इफ वी अनएबल टू रिमूव दैट आर्टिफिशियल वेरिएबल, इट रिमेन्स एज द इनफिजिबल सॉल्यूशन. ऑल्दो वी आर असाइनिंग द हाई पेनल्टी टू आर्टिफिशियल वेरिएबल, केसेस में अराइज वेर द आर्टिफिशियल वे में वेरिएबल में लास्ट अप टू सॉल्यूशन अराइव्स. सो इट विल रिमेन इन द बेसिक वेरिएबल इवन दो द सॉल्यूशन कंडीशन ऑफ सिंप्लेक्स मेथड हैज़ बिन रीच्ड. अगर जो सिंप्लेक्स मेथड की जो कंडीशंस है वो हम रीच कर जाएंगे, उसके बाद भी वो वहाँ पे प्रेजेंट रहेगा. नाउ लेट अस डिस्कस विद दिस वन एग्जाम्पल. सॉल्व द LPP. मैक्सिमाइज जेड इज इक्वल टू 2x1 + x2 सब्जेक्ट टू 3/2x1 + x2 लेस देन और इक्वल टू 6. एक्स वन इज़ लेस देन और इक्वल टू 2. x1 + x2 ग्रेटर देन और इक्वल टू 7 एंड -x1 + x2 ग्रेटर देन और इक्वल टू 4 एंड x1 x2 ग्रेटर देन और इक्वल टू 0. नाउ ओवर हियर दीज आर दी फोर कंस्ट्रेंट्स 1, 2, 3 एंड 4. वॉट हैपन्स, वी हैव टू हियर दिस टू आर और लेस देन और इक्वल टू टाइप, सो वी विल इंट्रोड्यूस ओनली स्लैक वेरिएबल s1 एंड s2. बट फॉर दिस दिस इज द ग्रेटर देन और इक्वल टू टाइप, सो वी विल हैव टू इंट्रोड्यूस द आर्टिफिशियल वेरिएबल a1 एंड a2 फॉर बोथ ऑफ देम एंड s1 एंड s2 एज बोथ आर ऑफ ग्रेटर देन और इक्वल टू. So the modified LPP we can write by this way. Here the problem is of maximization, so we will subtract by multiplying the artificial variable by m, that is our big m or penalty. We apply large penalty to the artificial variables in objective function, and here this will be the artificial variable for third and fourth constraint, and the slack variable will be minus from this. Now the next step is to prepare the simplex table to obtain the initial basic feasible solution. So let us start. First we will make the table for this. As we know that the first we will write here basic, then coefficient of basic x1 x2. There are two, then there will be s1 2
3 and 4. So 1, 2, 3 and 4, and two artificial variable a3 and a4. And apart from there, there will be bi, that will be the right hand side of the constraint. So first we will write the coefficients of objective function, that is the cj, that is the cj over here. We will write the cj will be equal to the coefficients in objective function. The coefficient of x1 is 2, the x2 coefficient is 1, s1 coefficient is 0, s2 s3 coefficient is 0, s4 coefficient is also 0, and here it is minus m, and here it is also minus m. So we can write all the coefficients over here. Next we will write the basic. The basic will be taken from the constraint 1, that is with s1, s2, and from this we will take a3 and a4. So here it will be s2, here coefficient will be 0, and we will take a3 and a4. So whatever the coefficient is there, we will take over here. So in this way we will write the artificial variable. Now we will put the coefficient of the constraints in this table. So one by one we will put the all the coefficient here. The x1 x2 coefficient here 3/2 and 1, then s1 coefficient is 1, another are 0, and right hand side is 6, as you can see over here. Next we will write 1 for x1, and for s2 there will be 1 coefficient over here, and another will be 0, and the right hand side is 2, so we will put over here 2. Similarly for the third constraint it will be 1 and 1, then it will be minus 1 for s3, here it will be minus 1, other will be 0, and the right hand side will be 7, and here a3 the coefficient will be 1. For fourth one we will write in the similar way. Now we have to find the zj. Now you know the equation of zj. Zj is equal to this multiplied with this plus coefficient this multiply with this plus minus m multiply with 1 plus minus m multiply with 1 minus 1. So this will be the 0, this will be also 0, and here the minus m will be here, and minus minus plus m. So zj for first column will be 0, zj will be 0. For second column we have to find zj. So we will multiply here 0 multiply with 1 plus 0 multiply with 0 plus minus m multiply with 1 plus minus m multiply with 1. So for this we will simplify this, and we will get here minus m, then minus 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 m minus m, so it will be minus 2m. Similarly we will find zj for all the columns step by step, not for the bi. Here we will not find. Then we have to find the cj minus zj. Here we will find the cj minus zj for the first column. Cj minus zj is the difference between the 2 minus 0, then 1 minus minus 2, 0 minus 0, 0. Here it will be 2. Here it will be 1 plus 2m. It will be 0, 0 minus m minus m. It will be 0, 0. So we will get the complete over here. Now here the problem is of maximization. So we have to bring the cj minus zj either 0 or negative to get the optimal solution. We have to get over here just 0 or negative. Here these values are negative,
and from this we have to select the our key column. Okay, so the key column will be this one because it is higher than 2, so the maximum value is selected as the key column. So this is our key column and these are the key column element. So to find out here theta, theta is the ratio of key column element right hand side divided by key column element. So what will happen, this is the right hand side element 6 divided by key column element, that is 1. Here it is 2 divided by 0. Here it is 7 divided by 1. 4 divided by 1. So the answer will be here 6, infinity, 7 and 4. So this will be the theta for all. And for theta, we have to select the minimum positive value. And minimum positive value, which means not 0 and not infinity. We don't have to select infinity or 0 or negative value. We will select only minimum positive value, that is 4. So here our key row will be this. So this is our key row. This is key column. And this will be our the row and column intersect at this point. This will be our key number. That is known as our key number. So from this we will have to rewrite our new table. So simply we will write the same table over here and we will have to create the new table. So for creating new table, first we will make another table from this and we will write the basic CB in this and the CJ will be the same and S1, S2 and here this will be the same. But what is happening over here? This is our row part and this is our column part. For these two, this will be the living variable. Living variables means the A4 and minus M will leave from this, which means here it is the blank and we have to fill this cell. So X2 and A1, which means the key column element over here, that will be the our entering variable, which means x2 and its coefficient. X2 aur uska coefficient kya hoga? Entering variable. So yahan pe x2 aur uska coefficient 1 aayega aur a4 minus m nikal jayega. Uske baad jo agla step hai wo humko find karna hai new number, yani ki ye wale yahan ye jo spot hai yahan pe humko number find karna hai. To sabse pehle old number lenge. और इसके लिए यहाँ पे ये जो रो है पूरी, उसके लिए फ्रैक्शन रेशियो फाइंड करेंगे. तो जो फ्रैक्शन रेशियो फाइंड करेंगे उसका इक्वेशन है जो भी की कॉलम एलिमेंट है उसको डिवाइड करेंगे की नंबर से. तो सबसे पहले सबके लिए फ्रैक्शन रेशियो हम फाइंड कर देंगे. तो फ्रैक्शन रेशियो क्या मिलेगा, जो FR1 है यहाँ पर, FR1 विल बी इक्वल टू, this is the 1 divided by 1, so it will be 1. Jo FR2 hai, that will be equal to 0 divided by 1, so it will be 0. Then FR3 is equal to 1 divided by 1, so yahan pe 1 aayega. So ye humko FR mil gaya. उसके बाद
एफ आर मिलने के बाद हमको क्या करना है, न्यू नंबर फाइंड करना है। सो न्यू नंबर फाइंड करने का इक्वेशन है, न्यू नंबर यहाँ पे ये फाइंड करना है, तो इसका इक्वेशन क्या है, द ओल्ड नंबर, ओल्ड नंबर इज दैट इज 3/2। लेट मी पुट ओवर हियर, सपोज वी वॉन्ट टू फाइंड हियर दिस एलिमेंट, सो ओल्ड नंबर इज 3/2 माइनस जो भी करस्पॉन्डिंग की रो नंबर, यानी कि इसके करस्पॉन्डिंग, यहाँ पे इसकी लाइन में देखिए तो ये हमारी की रो है, तो करस्पॉन्डिंग नंबर इज -1, सो -1 इंटू फ्रैक्शन रेशियो, फ्रैक्शन रेशियो कितना है 1, सो यहाँ पे माइनस माइनस क्या होगा +1, सो 1 प्लस उसमें होगा और यहाँ पे ये माइनस होगा तो क्या होगा -3/2 -3/2 +1, सो यहाँ पे क्या होगा -1/2, सो दिस विल बी द आंसर फॉर द, सॉरी इट विल बी द 3/2, यहाँ पे प्लस है, मैंने माइनस लिख दिया था, सो यहाँ पे क्या होगा 3/2, यहाँ पे मैंने माइनस लिखा था तो वो माइनस नहीं है, प्लस है, +1 यानी कि 2 मल्टीप्लाई 1 विच मीन्स 5/2। सो सेकेंड वी विल फाइंड x2, सो x2 विल बी, वी विल फाइंड थ्रू द इक्वेशन हियर, 1 इज द ओल्ड नंबर माइनस करस्पॉन्डिंग, उसकी लाइन में जो आता है वो की रो में नंबर कौन सा है, करस्पॉन्डिंग की रो नंबर दैट इज 1 इंटू फ्रैक्शन कितना है 1, तो यहाँ पे क्या आएगा आंसर 0। अनदर वी विल फाइंड फॉर दिस दैट इज 1 करस्पॉन्डिंग की रो नंबर 0 इंटू फ्रैक्शन रेशियो, यानी कि 0 मल्टीप्लाई दिस दैट इज 1, इसका मल्टीप्लीकेशन करेंगे इन दोनों का तो क्या होगा 1 माइनस इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन दैट विल बी इक्वल टू द आवर आंसर, सो यहाँ पे आएगा 1। सिमिलरली द मल्टीप्लीकेशन ऑफ दिस 0 एंड 0 मल्टीप्लाई एफ आर, 0 में से 0 माइनस करेंगे तो यहाँ पे 0 आंसर आएगा। नेक्स्ट यहाँ पे 0 है, यहाँ पे ये 0 है तो यहाँ पे भी आंसर 0 आएगा, यहाँ पे ये 0 है, यहाँ पे ये -1 और 1 का मल्टीप्लिकेशन तो क्या होगा, यहाँ पे -1 होगा और 0 माइनस -1 क्या होगा, यहाँ पे +1 आएगा, सो यहाँ पे जो भी आंसर होगा ये +1 होगा। और सेम वे A3 और A4 के लिए भी फाइंड कर सकते हैं, और BI के लिए फाइंड करेंगे तो क्या होगा, 6 है ओल्ड नंबर, करस्पॉन्डिंग नंबर कितना है 4 और उसका मल्टीप्लिकेशन यानी कि 6 4 into 1 दैट विल बी द 6 - 4 यानी कि 2 आएगा आंसर। सिमिलरली वी विल फाइंड फॉर द सेकेंड रो एंड वी विल पुट इन द टेबल द वेरियस वैल्यूज, वी विल फाइंड फॉर द थर्ड वन, वी हैव फाउंड द एफ आर, एंड फॉर द लास्ट वन दिस इज अवर द की रो, वी विल डिवाइड द ऑल एलिमेंट बाय द की नंबर, सो 1/1, सो यहाँ पे पूरी की पूरी रो जो है वो रिपीट हो जाएगी, जो भी यहाँ पे वैल्यूज थी वही की वही सेम यहाँ पे रिपीट हो जाएगी। एंड जेड जे वी नो द इक्वेशन, सो वी विल पुट द जेड जे ओवर हियर, सपोज रैंडमली वी विल फाइंड जेड जे फॉर दिस, द वी विल मल्टीप्लाई द कोफिशियंट विद दिस प्लस दिस विल बी मल्टीप्लाइड विद दिस प्लस दिस विल बी मल्टीप्लाइड विद दिस प्लस दिस एलिमेंट विल बी मल्टीप्लाइड विद दिस, सो यहाँ पे आंसर आएगा 0। सिमिलरली वी विल फाइंड फॉर द ऑल एलिमेंट्स, देन वी विल हैव टू टेक द डिफरेंस ऑफ सी जे माइनस जेड जे दैट विल बी इक्वल टू, यहाँ पे 2 में से माइनस ये हो जाएगा तो यानी यहाँ पे आंसर कितना आएगा दैट विल बी द 3 + 2m।
यहाँ पे सबसे पहले 3 + 2m, 1 - 1 यानि कि यहाँ पे 0 आएगा आंसर, फिर 0 - 0, 0 - 0, 0 - m यानि कि -m, उसके बाद 0 - -1 - m यानि कि +1 - +m, फिर -m में से -m कैंसिल होगा तो यहाँ पे 0 आएगा और लास्ट में आएगा -1 - 2m। यहाँ पे भी अभी हमको सिलेक्ट क्या करना है कि जो भी मैक्सिमम पॉजिटिव वैल्यू है और वो भी जो डिसीजन वेरिएबल है उसी में से लेनी है, ठीक है। उसके बाद हम स्लैक वेरिएबल या आर्टिफिशियल वेरिएबल में देखेंगे, तो यहाँ पे यही हमको मिलेगी हमारी की कॉलम। और उसके बाद जो ये एलिमेंट्स है यहाँ पे, इनको यूज़ करके हम जो थीटा फाइंड करेंगे, दैट इज़ द कोफिशेंट ऑफ बेसिक जो है, यहाँ पे जो थीटा है ये की कॉलम है, जो थीटा फाइंड करेंगे वो कैसे फाइंड करेंगे, जो भी यहाँ पे बी आई है उसको की नंबर से डिवाइड करेंगे, यानी कि 2 / 5/2, यानी कि 2 ऊपर जाएगा तो मतलब 4/5, फिर 2 / 1 दैट इज़ 2, यहाँ पे 3 / 2 यानी कि 3/2, फिर 4 - -1 यानी कि -4। इन दिस वे वी कैन फाइंड द थीटा फॉर द सेम। सिमिलरली इफ वी लुक एट द अनदर फ्रॉम हियर, दिस इज द माइनस वैल्यू नेगेटिव, सो इट विल नॉट बी अवर द मिनिमम वैल्यू। द मिनिमम पॉजिटिव वैल्यू यहाँ पे 3/2 यानी कि 1.5 है, ठीक है, और ये 4/5 है, ठीक है। तो जो भी मिनिमम वैल्यू है वो कितनी होगी, 4/5, दैट विल बी दी अवर मिनिमम पॉजिटिव वैल्यू। सो यहाँ पे ये जो है ये की कॉलम है, ये की रो है, इन दोनों का इंटरसेक्शन में क्या मिलेगा हमको, की नंबर। सो इसी को हम फाइंड करके हम आगे नया टेबल फॉर्म करेंगे। सो ये जो हमारा ओल्ड टेबल है, टेबल नंबर 2, इसको यूज़ करके हम टेबल नंबर 3, सबसे पहले ये जो चीज़ें है वो तो सेम ही रहेगी, सी जे भी सेम रहेगा यहाँ पे, उसके बाद x1 x2, यहाँ पे ये जो होगा वो एंटरिंग वेरिएबल आ जाएगा x1 और उसका कोफिशेंट, और s1 जो होगा वो लीविंग वेरिएबल होगा यानी कि वो निकल जाएगा वहाँ से, फिर s2 और उसका कोफिशेंट, a3 उसका कोफिशेंट, x2 और उसका कोफिशेंट सेम रहेगा। और यहाँ पे ये जो की रो है उसको हम की नंबर से डिवाइड कर देंगे, यानी कि 5/2 / 5/2 यानी कि 1 आएगा यहाँ पे, फिर 0 / 5/2 यानी कि 0 आएगा, फिर 1 / 5/2 दैट मीन्स 2/5, 0 / 5/2, 0 / 5/2, 0 0, 1 / 5/2 विच मीन्स 2/5, 0 / 5/2 एंड -1 / 5/2 एंड 2 / 5/2 विच मीन्स 4/5। सेम वे वी विल फाइंड फॉर द सेकेंड वन बाय यूजिंग द फ्रैक्शन रेशियो। फ्रैक्शन रेशियो जो है वो इसके लिए फाइंड करेंगे, तो जो फ्रैक्शन रेशियो होगा, जो भी करस्पॉन्डिंग की कॉलम का नंबर होगा उसके लिए यहाँ पे 1 ही है और की नंबर है 5/2 यानी कि 2/5 यहाँ पे आएगा। सो 2/5 और जो यहाँ पे ओल्ड नंबर है वो कितना है, FR मिला हमको 2/5, ओल्ड नंबर 1 माइनस करस्पॉन्डिंग नंबर कितना है की रो में, दैट इज़ 5/2 इंटू 2/5। सो यहाँ पे क्या होगा, ये कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे 1 आएगा, तो यहाँ पे आंसर होगा ये 0। सिमिलरली यहाँ पे भी 0, और ये सारे एलिमेंट्स हम फाइंड कर देंगे। इसके लिए थर्ड रो के लिए FR फाइंड करना हो तो FR विल बी इक्वल टू, यहाँ पे जो करस्पॉन्डिंग नंबर है वो कितना है, 2 है, और जो की नंबर है वो कितना है, 5/2। सो FR हमको मिलेगा 4/5, तो 4/5 मिला। तो यहाँ पे ओल्ड नंबर कितना है, सपोज़ यहाँ पे ले तो ओल्ड नंबर है 2, यहाँ पे 2 माइनस जो भी FR हमको मिला 4/5 इंटू जो भी करस्पॉन्डिंग नंबर है वो कितना है, की रो का करस्पॉन्डिंग नंबर इज़ इक्वल टू 5/2, तो यहाँ पे मिलेगा 2 विच मीन्स यहाँ पे 2 - 2 यहाँ पे 0 आएगा,
So in this way we will find for the third row. Similarly we will have to find the fr3. So यहाँ पे fr कितना मिलेगा थर्ड रो के लिए, दैट विज विद करस्पॉन्डिंग नंबर माइनस वन डिवाइडेड बाय की नंबर दैट इज 5/2. सो यहाँ पे माइनस 2/5 होगा fr. ओल्ड नंबर कितना है माइनस वन, माइनस करस्पॉन्डिंग नंबर कितना है 5/2 इंटू माइनस 2/5, मतलब ये कैंसिल हो जाए और ये माइनस माइनस प्लस वन, यानी कि ये यहाँ पे ज़ीरो आएगा आंसर. सो इन सिमिलर वे वी विल फाइंड हियर, देन वी विल अगेन फाइंड द जेड जे. जेड जे मल्टीप्लीकेशन ऑफ दिस कोफिशेंट ऑफ बेसिक फॉर फर्स्ट इंटू फॉर दैट कॉलम. यहाँ पे इस कॉलम के लिए फाइंड करना है, तो इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन प्लस इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन प्लस इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन प्लस इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन. सो यहाँ पे जेड जे मिलेगा. सिमिलरली फॉर सेकेंड कॉलम वी विल फाइंड जेड जे, फॉर ऑल कॉलम वी विल फाइंड द जेड जे, एंड वी विल फाइंड सी जे माइनस जेड जे. दैट इज द डिफरेंस बिटवीन सी जे एंड जेड जे. और यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो जीरो जीरो वैल्यू मिली और ये माइनस में वैल्यू मिली, तो यहाँ पे ये जो पॉजिटिव वैल्यू है वो सिर्फ और सिर्फ हमको यहाँ पे ये जो है माइनस 0.2 प्लस 0.2 इंटू एम, यहाँ पे 0.2 से मल्टीप्लाई किया हुआ है, इसलिए यहाँ पे ये हमको हम कोई भी वैल्यू एम की लिए तो हमको पॉजिटिव वैल्यू ही मिलेगी. ठीक है, तो यहाँ पे हमको ये मिल गया की कॉलम, और जो थीटा है दैट विल बी द रेशियो ऑफ दैट. यहाँ पे बी आई को डिवाइड करेंगे इससे, सो हमको थीटा मिल जाएगा. और यहाँ पे जो मिनिमम वैल्यू है वो है 2. सो ये होगी हमारी की रो, और जो की रो और की कॉलम इंटरसेक्ट करते हैं, यानी कि 2/5 हमारा क्या होगा की नंबर. सो इसको यूज़ करके हम हमारा लास्ट टेबल फॉर्म करेंगे. सो दिस विल बी दी अवर लास्ट टेबल, और जिसमें हम जो एंटरिंग वेरिएबल होगा वो होगा S4 एंड 0, क्योंकि यहाँ पे ये जो है ये की नंबर है, यानी कि की नंबर की लाइन में ये लिविंग वेरिएबल हो जाएगा, यानी कि ये जो X1 J2 था वो यहाँ से निकल जाएगा और S40 यहाँ पे एंटर होगा. S40 यहाँ पे एंटर होगा, तो उसकी वैल्यू हम यहाँ पे पुट करेंगे. उसके बाद जो बाकी के वैल्यूज़ है वो सब सेम रहेगी, और जो की नंबर है की रो है उसको हम की नंबर से डिवाइड कर देंगे, और आगे हम जो एफ आर फाइंड करेंगे सभी रोज़ के लिए, और उसको हम इवेल्यूएट करेंगे. सो ये पूरा हमको टेबल मिलेगा. उसके बाद जेड जे फाइंड करेंगे, और जेड जे फाइंड करने के बाद हम सी जे माइनस जेड जे फाइंड करेंगे. सो यहाँ पे हमको जो सी जे माइनस जेड जे मिलेगा, हियर द सी जे माइनस जेड जे फॉर ऑल वेरिएबल्स इस ज़ीरो और नेगेटिव. यहाँ पे ये जो है या तो ज़ीरो है या तो नेगेटिव है. यहाँ पे ये देखो एम की कोई भी वैल्यू लेंगे तो यहाँ पे ये ज़ीरो या तो नेगेटिव मिलेगा, यहाँ पे भी सेम है. तो सो द ऑप्टिमल सॉल्यूशन इज़ अटेंड. यहाँ पे ऑप्टिमल सॉल्यूशन तो हमको मिल गया, लेकिन जो आर्टिफिशियल वेरिएबल है ये यहाँ पे भी अभी भी प्रेजेंट है. बट द आर्टिफिशियल वेरिएबल A2 एग्जिस्ट इन द बेसिक वेरिएबल, सो द सॉल्यूशन इज़ नॉट फिजिबल. जो हमारा सॉल्यूशन मिला वो फिजिबल नहीं है, ठीक है, क्योंकि आर्टिफिशियल वेरिएबल अभी भी प्रेजेंट है. सो दैट्स व्हाई दिस इज टर्म्ड एज इनफिजिबल सॉल्यूशन, यानी कि इसका हमको कोई पर्टिकुलर सॉल्यूशन नहीं मिलेगा. सो दिस इज अबाउट द स्पेशल केसेस ऑफ LPP, एंड दिस वाज द लास्ट केस इनफिजिबल सॉल्यूशन इन स्पेशल केसेस ऑफ LPP. सो थैंक यू वेरी मच फॉर लिसनिंग मी केयरफुली. Have a nice day.